अखिल भारतिय संत समिति के द्वारा गंगाजल कावड यात्रा पहुंची डबोई कुबेर भंडारी मंदे साथ रहे श्री महाकाल भैरव अखाडा संग के भाराष्टिय अध्यक्ष्विनोत सोलंकी और भारतिय चंता पार्टी के पदाधी कारी गुजरात के 182 विधानसबा और 222 शिवालयों में एक साथ आज ही के दिन शिवजी पर गंगाजल अभिशेक का कारेक्रम रखा गया जिसमें दबोई के विधायक सैलेश भाई महता, सुनिल भाई बारोड, सशिकांत भाई पटे के साथ अनेक सारे कारेकरता उपस्तित रहे, संतों की आग्या अनुसार हरीद्वार से गंगा जल लाकर गुजरात के 182 विधानसबा और 222 शिवालयों में आज जल अभिशेक हुआ, शावण मास के पवित्रत दिन के सुनहरे अवसर पर, स्वामी नारण संपरदाई के संत पुरानी स्वामी जी ने कहा कि हिंदू धर्मकी परंपरा के अनुसार शिव जी को पूजा महत्वपूर्ण है, आज पूरे गुजरात के शिवालयों में श्रावण मास में बहुत श्रद्धालु पूजा अर्षना भी करते हैं, आज हिंदुत्व पूरे राष्टों में जाग गया है, विधायक जी ने ये भी कहा कि इतनी दूर से गंगाचल लाकर गुजरात के सभी शिवालयों में जला अभिशेक हुआ है, तो कही ना कहीं यह जागुरता जरूरी है, और हर एक हिंदु को पूजा अर्षना में मन लगा कर रहना जाए, शिव पूजा जरूर जरूरी है, श्री महाकाल भहरव खाडा संग के राष्टी अध्यक श्विनुत सोलंकी जी भी साथ रहे, और हरिद्वासी गंगाचल लाइव अखिल भारतिय संत समिती के साथ कंदे से कंधा मिला कर काम करने का उन्हें आस्वाशन भी दिया गया शिल लव जीव समाज महिनानों अमाज सान महिनानों अमाज अपने संयवारी अमाज ना दिवक्ते का आखवा मालू एना बागुपे जबोरी दर्भावती नग्रीमा घुमरी सपर मादे उठाते आ कालेक्टन आखवा मालू गंगाच एक पवित्रा नदीचे ना जारू अ हिंदुओ माटे उबच पवित्रा क्यावाई जारे गाव गंगा गायत्री ने गीता हिंदुओ ना आस्ताना प्रतिक्ष्य आजे अर्धुआर्थी गंगाजर लाविने अकुबेरेस्वर माधेव उठुदु दर्म सेनाना आगेवानों हने तौमिनारायन संप्रदायना कुराणी स्वामी ने आजिरेमा भार्थी जिनका प्रत्सना आगेवानों साई ने उपस सिद्रेने गंगा जर्णों अभीषेक करवा मायों जे अन्ना द्वारा पादेव जी समद्र गुजरात ना नागरीको पर पुपाद रख्ती राखे अने तमाल नागरीको सुख यह बावार्थ रहलों जे एक तान अखिन दित्ता रहे इना माटे पन यहां प्रात्ना करवा मावी जे आपना मार्पत्वां तमाम ने आज साण महीनों प्रोतेरे जे त्यारे साण महीना नूं सुबेच्चा अने मादेवीजिली कुपा सरु अप्रावीरत ने यह जपिय झाल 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 झाल